हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। फिर से आ गया हूँ एक और बेहतरीन वीडियो लेकर। तो दोस्तों आज हम फिर से करने वाले हैं डेमो स्पाइन एडजस्टर गन का 750। तो आप देख पा रहे हैं जैसे कि तो दोस्तों हमने पहले भी वीडियो बनाई हुई है, तो ये आपको बस एक बार और दिखाने के लिए वीडियो बना रहे हैं। तो दोस्तों इसमें आपको 3 मॉडल मिल जाते हैं, 350, 750, 1100। आपको डिस्प्ले पे भी शो हो रहा होगा, तो कुछ इस टाइप का मिल जाता है आपको। तो फटाफट मैं आपको एक बार चला के दिखा देता हूँ, क्योंकि हमने प्रॉपर वीडियो पहले बनाई हुई है। तो दोस्तों मशीन स्टार्ट हो चुकी है। तो बीच में जो बटन है इससे आप स्टार्ट कर सकते हैं, और इसकी जो पावर है आप बढ़ा सकते हैं। 2, 3, 4, 5, 6 तक जाएगा ये, और इसको कम ज़्यादा आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो हम 3 पे इसकी पावर चेक करेंगे। एक अटैचमेंट लगा लेंगे, तो एक अटैचमेंट लगा लेंगे हम, उसको घुमा लेंगे, सीधा कर लेंगे। अब हम चेक करेंगे हाथ पे रख के। तो दोस्तों अगर आपको पावर बढ़ानी है तो और पावर आप बढ़ा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अटैचमेंट आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जो भी आपको लेना हो। तो ये था एक छोटा सा डेमो स्पाइन एडजस्टर गन का 750। तो डेमो कंप्लीट होता है। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू।